जैसे कुत्तों को पता है कि हम कुत्ते नहीं हैं, इसलिए कुत्ता हमारे सामने अलग बिहेव करते हैं और कुत्ते आपस में अलग बिहेव करते हैं। हमारे सामने लगे रहते हैं वो है। आपस में नहीं करते ये सब, वो आपस में सिगरेट पी रहे हैं। क्या यार ये मुंह दुख गया भैंसो क्यूट बन बन के यार। ये बेस्ट फ्रेंड कहता है मुझे, मैं ही होऊंगा इंसान दोस्ती करते रही इससे। आगे आगे भैंसो है।